मुझे लोड डाल दो, मुझे लोड डाल दो। पता था। तो स्पाइडर मंकी, तो बेंटन एलियन फोर्स का ऐसा एलियन जो एक स्पाइडर और मंकी से इंस्पायर किया हुआ एलियन है, जो काफ़ी लोगों को पता ही है। तो आज इसी बंदे के बारे में आज हम लोग ओरिजिन और अपडेट्स और फैक्ट्स सब कुछ जानने वाले हैं। तो वीडियो के आखिरी तक बने रहे और आखिरी तक वीडियो देख लीजिए। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, ऐसी अपडेट के लिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट पे बता दीजिए वीडियो कैसा लगा। तो चलो वीडियो पे बढ़ते हैं। इस बार कोई काम की चीज देना। तुम यहीं रहना। क्या? तो स्पाइडर मंकी, तो बेंटन एलियन फोर्स में हमें पहली बार ये एलियन देखने मिला। तो इसके बैकग्राउंड के बारे में जान लेते हैं। तो इसके स्पीशीज़ का नाम होता है एरेनिचिम्प और इनके होमवर्ल्ड को कहा जाता है एरेशेमिया। और इनकी बॉडी एक ह्यूमनॉइड फोर मंकी जैसी होती है, जिनको 4 हाथ होते हैं और इसके पास काफ़ी कमाल की एबिलिटीज़ है। ये हमें बेंटन एलियन फोर्स के सीरीज़ में निकलते हुए देखा था। बेंटन एलियन फोर्स के सीरीज़ में पहला ट्रांसफॉर्मेशन दिखा और साथ में ये ओमनिट्रिक्स, ये उन 4 एलियन में से है जो ओमनिट्रिक्स के बाहर निकले थे। साथ में ये हमें बेंटन अल्टीमेट एलियन में देखने मिला। बेंटन अल्टीमेट के सीरीज़ में हमें स्पाइडर मंकी ने उसके अल्टीमेट फॉर्म में देखने मिला। ये सब होने के बाद हमें सीधा बेंटन ओमनीवर्स के सीरीज़ में देखने मिला। बेंटन ओमनीवर्स के सीरीज़ में इसका काफ़ी चेंजेस हुआ, लगभग इसके फेस का भी चेंज हुआ था। इसका फेस भी हमें काफ़ी चेंज देखने मिला था। और स्पाइडर मंकी के हमें स्पीशीज़ और होमवर्ल्ड बेंटन अल्टीमेट एलियन के सीरीज़ में देखने मिली थी। तो स्पाइडर मंकी के पास काफ़ी कमाल की पावर है, जैसे कि इसके पास 4 हाथ है जो इसको फिज़िकल फॉर्म में काफ़ी मदद करते हैं और ये अपने पूंछ की मदद से स्पाइडर निकाल सकते हैं। साथ में दीवार पे चढ़ सकते हैं, वॉल स्केलिंग और कई ऐसे टाइप्स के पावर होते हैं। तो ये कुछ स्पाइडर मंकी के पावर है। तो स्पाइडर मंकी के पावर्स के साथ कुछ एबिलिटीज़ भी और वीकनेस तो है ही। वीकनेस, ये अपने जाल में खुद भी कभी कभी फंस सकते हैं और इन पे अटैक किया तो ये काफ़ी जल्दी ज़ख्मी होती है। और इन पे एटम रेज जैसे कि एटॉमिक्स जैसे एलियंस का असर, इनका स्पाइडर काफ़ी कमज़ोर पड़ जाता है एटम रेज एलियन के सामने। ये काफ़ी कमज़ोर पड़ सकते हैं इन एलियन के सामने। तो यही कुछ इसकी ओरिजिन, एबिलिटी, वीकनेस सब कुछ मैंने बता दिया है इसी वीडियो में। तो ऐसी नए अलग वीडियो में मिलेंगे एक नए एलियन के साथ। तो तब तक के लिए टाटा, बाय बाय, सी यू। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, ऐसी अपडेट के लिए सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कमेंट पे बता। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय, सी यू। ऐसी नई वीडियो में मिलेंगे।